बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, प्यारे पाकिस्तानियों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त सरदार अंसार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सरदार फैंसी पोल्ट्री। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो मैं लेकर आया हूँ अपने दोस्तों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ब्रीडों के चिक्स, वाइट सिल्की, ब्लैक सिल्की, बफ सिल्की, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में सरदार फैंसी पोल्ट्री के पास जो है वो चिक्स अवेलेबल होते हैं 7 डेज़, 15 डेज़, 1 मंथ तक के। तो किसी भी भाई को जो है वो चिक्स चाहिए तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर 0320 14 15 592। तो ये कुछ चिक्स जो है हमने अपने लिए रखे हुए थे, ये फॉर सेल नहीं है। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि चूज़े को जो है वो हीट की ज़रूरत होती है, टम्परेचर की ज़रूरत होती है। तो आप इनको जो है वो अच्छा टम्परेचर देंगे तो आपका चूज़ा बीमार नहीं होगा। जब भी आपका चूज़ा बीमार होगा वो टम्परेचर कम होने की वजह से बीमार होता है सर्दियों में ख़ास करके। गर्मियों में इतना टम्परेचर का इशू नहीं होता। गर्मियों में जो है वो जितना टम्परेचर हमने देना होता है वो वैसे ही गर्मियों में हो जाता है ज़्यादा। तो ये हमने साथ हीटर लगाया हुआ है और इसके साथ ही हमने ये चिक्स छोड़े हुए हैं। यहाँ पे इनको सर्दी जो है वो फ़ील नहीं होती और माशाल्लाह एक्टिव और तंदुरुस्त और बेहतरीन जो है ये चल रहे हैं। तो कहने का मकसद ये है कि अपने जो चूज़े होते हैं मुर्गियों के उनको जो है टम्परेचर आप पूरा दें और ताकि आपके चिक्स एक्टिव और तंदुरुस्त रहें, बीमार ना हों। तो माशाल्लाह आप देख रहे हैं इस वीडियो में बहुत ही ज़बरदस्त और एक्टिव और तंदुरुस्त हैं। तो चिक्स हमारे पास जो है वो वाइट सिल्की, ब्लैक सिल्की, गोल्डन सिल्की 3 कलर में अवेलेबल होते हैं। 7 डेज़ से लेकर 10 डेज़, 15 डेज़, 20 डेज़ तक के। इससे ज़्यादा एज के चिक्स हमारे पास कम ही अवेलेबल होते हैं। तो डिमांड बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा एज में पहुंचने से पहले ही चिक्स जो है वो सेल आउट हो जाते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त ब्रीड है, अपने दोस्तों के लिए लेके आते रहते हैं और अपने दोस्तों के शौक़ में इजाफ़ा करते रहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी वीडियो और चिक्स पसंद आए होंगे। आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे इंशाल्लाह। तो जुड़े रहिए ऐसी खूबसूरत ब्रीडों के चिक्स हासिल करने के लिए। सरदार फैंसी पोल्ट्री के साथ राब्ता टूटा तो साथ छूटा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।